दोस्तों आज हम आए हैं घंटा घर, देख सकते हैं मेरे पीछे घंटा घर है। तो आज हम आए बंगाली लस्सी वालों की लस्सी ट्राई करने। खीर मैं कहता जैसे वो अपना RSH उसका TV चैनल है, बड़ा क्लासिकल स्पैक है चैनल से, उसी तरह का स्पैक टेस्ट है, बड़ा ही क्लासिकल। आइए आपको टेस्ट करवाते हैं यार। इनकी लस्सी के ऊपर दो मलाइयाँ डाल के जब देते हैं ना, हाय और मज़ा की तस्वीर थानू आप बताओ यार। मैं कहना फैसलाबाद आए लस्सी नहीं पीती तो कख नहीं किया खीर यार, ज़बरदस्त किस्म की लस्सी है। प्लीज़ आइए। मैं कहता पूरे फैसलाबाद में कम से कम 90% लोग हो गए जिन्होंने पी होगी और 10% हो गए जो कहे नहीं पी। यार बहुत क्लासिकल है, वो इसकी तारीफ करते हैं। आए आप भी पिए और इंशाल्लाह आपको टेस्ट पसंद आएगा, आप दोबारा पीने आएंगे। चले आइए, आपको पिला के आपको पी के दिखाते हैं, अच्छी तरह पिएंगे। आइए इंशाल्लाह शुरू करते हैं। मलाई इसके अंदर बड़ी ज़बरदस्त तरीके से डाली हुई है, बहुत ही अच्छा टेस्ट है। तो आइए आपको पी के मलाई का टेस्ट बनेगा। तो फ्रेंड अब पी के हम फारिग हो जाते हैं। देखिए आपने कि कितनी क्लासिकल लस्सी है। मैं कहता हूँ एक बार ज़रूर आइए, प्लीज ट्राई कीजिए। दोनों मलाई है, ऊपर से कमाल का टेस्ट। देखा था ना इधर मलाई लगी, बड़ी क्लासिकल किस्म की है। आगे प्लीज़ ट्राई कीजिए, विजिट कीजिए फैसलाबाद को। और ये आप माशाल्लाह आपको पता है कि मैं यहाँ आपको दिखा सकता हूँ, पीछे हमारा घंटा घर है। ये हमारे फैसलाबाद की जान है, मान है, शान है, A1। आए फैसलाबाद में टेस्ट करें हर चीज़ को, बहुत कमाल की यहाँ पे टेस्ट मिलेगा इंशाल्लाह। आपको पसंद आएगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।